Today we are going to study what is remainder theorem. This is very important part of this chapter. Before we came to know about remainder theorem, it is very important to know how to divide two polynomials. So first of all, we'll learn that, and after that we'll go for the remainder theorem. Divide px by gx. Here we have a polynomial 3x square plus x minus 1, and second polynomial, that is x plus 1. We have to divide px by gx. The very first step for division is, jo hamare degrees hai variable ki, they must be arranged in ascending order. Already is question mein hamare paas descending order mein available hai. That's why it's not required to arrange them. We'll make a column for rough work. Now let's start dividing. First of all, this is our dividend, that's why it is written inside the bracket, and outside the divisor, that is x plus 1. The very first step is the first term of dividend and the very first term of the divisor will be written in rough work side, and we'll divide both of them. When we'll divide it, here the degree is 1, it will be cut by its 1 degree, and what we'll get as our answer, 3x. We'll write 3x on our quotient part here, 3x. Now we will multiply 3x by x and 3x by 1, and we'll simply write here 3x into x, 3x square, 3x into 1, 3x. Now here the sign of 3x square is also positive and sign of 3x is also positive. So we'll change their signs into minus and minus. Since here it is of plus and now it has changed to minus. Upar wale ka tumhara plus 3x square hai aur niche wale ka minus 3x square. That's why wo dono cut ho jayenge, 0, and minus 3x plus x, that is equals to minus 2x. Aur hum yahan se apna remaining portion note down kar lenge. Dusre step mein bhi hume same yahi procedure karna hai. Minus 2x ko and x ko divide karenge hum rough work mein with sign. X will be cut by x like this. What we'll get? Minus 2. In quotient again we'll write minus 2. Minus 2 ko hum multiply karenge x se, and then we'll multiply minus 2 by 1. What we'll get? Minus 2 into x, minus 2x. Minus 2 into 1, minus 2. Ab yahan pe minus ka sign tha aur yahan pe bhi minus ka hai. Inke sign change ho jayenge. Plus plus. Minus 2x plus 2x cut ho jayenge, and what will be the remainder here? Plus 2 minus 1, which is equals to plus 1. Hum kab tak divide karte rehte hain? Jab tak hamare divisor ki jo degree hai, here the degree is 1 aur remainder ki degree yahan pe hamari 0 aa gayi, because constant polynomials ki degree kya hoti hai? 0. Jab tak hamare remainder ki degree divisor ki degree se choti nahi aayegi, we will keep on dividing. यहाँ पे हमारा आंसर 3x minus 2 आया है and remainder is 1. We can express this expression in this form because of this rule. Dividend is equals to divisor into quotient plus remainder. Dividend हमारा 3x square plus x minus 1 है, equals to divisor is x plus 1, quotient is 3x minus 2, and the remainder here is 1. So in this way, now we have learned how to divide two polynomials. Now it's time for understanding the remainder theorem. Here is the statement for the remainder theorem. Let px be any polynomial of degree greater than or equals to 1. Hamare ko ek polynomial let karna hai px. Us px polynomial ki degree jo hogi wo ya to 1 hogi ya fir 1 se badi hogi. Let a be any real number. A कोई भी real number है. Px is divided by linear polynomial x minus a. अगर हम px को divide करें एक linear polynomial. Linear polynomial क्यों बोला हमने यहाँ पे? क्योंकि x की degree हमारे पास 1 है. तो हमारा जो remainder आएगा वो होगा pa. ये हमारा remainder theorem बोलता है. Let's see the proof of it. हम proof से clear हो जाएगा that this statement is true or not. Let px be any polynomial. Px हमने एक पॉलिनोमियल लेट कर लिया जिसकी डिग्री या तो 1 है या 1 से ज्यादा है. सपोज
व्हेन पीएक्स इज डिवाइडेड बाय एक्स माइनस ए, पीएक्स को हमने एक्स माइनस ए से डिवाइड किया, क्वेश्चन हमने मान लिया क्यू एक्स, जनरल बातें कर रहे हैं हम, इसलिए यहाँ पे हमने क्वेश्चन को रखा क्यू एक्स और रिमाइंडर हमारा आर एक्स, बिकॉज यहाँ पॉलिनोमियल्स की बात कर रहे हैं। इसका मतलब क्या होगा, हमने अभी जो पीछे एल्गोरिदम पढ़ा था उसमें देखा था डिविडेंड इज इक्वल टू डिवाइजर इंटू क्वेश्चन प्लस रिमाइंडर। डिविडेंड हमारा पी एक्स है, एक्स माइनस ए हमारा डिवाइजर है, क्यू एक्स हमने क्वेश्चन लेट किया है, आर एक्स हमारा रिमाइंडर है। सिंस द डिग्री ऑफ एक्स माइनस ए इज वन, लीनियर पॉलिनोमियल है उसकी डिग्री एक्स माइनस ए की क्या है, वन, इम्प्लाइज डिग्री ऑफ आर एक्स इज लेस देन द डिग्री ऑफ एक्स माइनस ए। इसका मतलब क्या हुआ, जो हमारे पास आर एक्स है रिमाइंडर, हमने पीछे डिवीजन में देखा था हम कब तक रिमाइंडर मानते हैं किसी भी डिवीजन में, जब तक हमारी रिमाइंडर की डिग्री डिवाइजर की डिग्री से छोटी नहीं होगी। तो डिग्री ऑफ रिमाइंडर हेयर इज लेस देन डिग्री ऑफ एक्स माइनस ए, एक्स माइनस ए की डिग्री वन है तो रिमाइंडर की डिग्री क्या होगी, जीरो। सो फॉर एवरी वैल्यू ऑफ एक्स आर एक्स इज इक्वल टू आर, तो आर एक हमारे पास कॉन्स्टेंट हमें मिल गया। वील रिप्लेस, अब यहां पे मार्क्स की जगह आर लिख सकते हैं क्योंकि हमें पता चल गया जो हमारी आर एक्स है उसकी डिग्री जीरो है तो वो एक कॉन्स्टेंट है। इन दिस वे वी कैन राइट हेयर इन पर्टिकुलर रिमाइंडर थ्योरम के हिसाब से एक्स इक्वल ए मीन्स हमने एक्स माइनस ए यहां देखा था, अगर हम एक्स माइनस ए इक्वल जीरो रख दें तो इस इक्वेशन के हिसाब से एक्स हमारा ए आ जाएगा। हम इस ए को इस इक्वेशन में पुट कर देते हैं, पी ए ए माइनस ए क्यू ए प्लस आर, ए माइनस ए जीरो है, जीरो को हम क्वेश्चन से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो आएगा, विल गेट हेयर जीरो प्लस आर विच इज इक्वल्स टू आर। तो इस तरीके से हमने देख लिया दैट पी ए इज इक्वल्स टू आर, हमने यही स्टेटमेंट बोली थी, जब हमारी ये सब टर्म्स पूरी होंगी देन द रिमाइंडर इज पी ए। तो हमने इस चीजों से क्या समझा, दैट अगर हमारे पास कोई पॉलिनोमियल है पी एक्स और उसे हम डिवाइड कर रहे हैं किसी लीनियर पॉलिनोमियल से, अगर हम लीनियर पॉलिनोमियल को इक्वल्स टू जीरो रखेंगे जो एक्स की वैल्यू आएगी जब हम उस वैल्यू को पी एक्स मीन्स हमारे पॉलिनोमियल में रख देंगे, जो हमारा आंसर आएगा सॉल्व करके दैट विल बी द रिमाइंडर। आपको एक क्वेश्चन से क्लियर हो जाएगी, हमने जो प्रीवियस क्वेश्चन किया था उसमें हमारा डिवाइड करके कंप्लीट रिमाइंडर वन आया था, अब हम ये वन ही लाएंगे जिससे हमारा वेरीफाई भी हो जाएगा, बट नॉट बाय डिवीजन, बाय रिमाइंडर थ्योरम। वी हैव टू फाइंड द रिमाइंडर पी एक्स, वी हैव टू फाइंड द रिमाइंडर इन दिस क्वेश्चन, हमें डिवाइड करना है पी एक्स को जी एक्स से, सेम वही हमारे पॉलिनोमियल से, पी एक्स इज थ्री एक्स स्क्वायर प्लस एक्स माइनस वन एंड जी एक्स इज इक्वल्स टू एक्स प्लस वन। अब हम ये क्वेश्चन यूजिंग रिमाइंडर थ्योरम करेंगे, सो लेट्स सी, एक्स प्लस वन इज इक्वल्स टू जीरो, हम अपने डिवाइजर को इक्वल्स टू जीरो रखेंगे, वॉट विल बी द वैल्यू ऑफ एक्स, माइनस वन, अब इस माइनस वन को हम अपने पॉलिनोमियल में पुट कर देंगे एक्स के जगह पे, माइनस वन थ्री इंटू माइनस वन स्क्वायर प्लस माइनस वन माइनस वन, थ्री इंटू वन हमने क्यों लिखा, बिकॉज माइनस वन स्क्वायर इज वन, माइनस वन प्लस माइनस इज माइनस एंड माइनस वन, थ्री वन जो थ्री, माइनस वन एंड माइनस वन इज माइनस टू, वॉट इज द आंसर, वन। जब हमने कंप्लीट डिवीजन किया था तब भी हमारा आंसर वन आया, और सिंपली जब हमने रिमाइंडर थ्योरम अप्लाई किया तब भी हमारा आंसर वन आया। सो द रिमाइंडर ऑब्टेन्ड ऑन डिवाइडिंग पी एक्स, जो रिमाइंडर हमें मिला था जब हमने पी एक्स इस पॉलिनोमियल को इस वाले पॉलिनोमियल से डिवाइड किया था, वो एग्जैक्टली सेम है एज द वैल्यू ऑफ पॉलिनोमियल पी एक्स एट जीरो ऑफ पॉलिनोमियल, जब हमने इसका जीरो निकाला मीन्स माइनस वन जो हमारी वैल्यू है जब हमने वो पी एक्स में पुट की तो भी हमारा जो रिमाइंडर आया दैट इज सेम। सो दिस इज व्हाट द रिमाइंडर थ्योरम इज। इन नेक्स्ट पार्ट वील डू द क्वेश्चंस रिलेटेड टू रिमाइंडर थ्योरम। इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क योर क्वेरीज इन कमेंट सेक्शन।